सो हे गाइस, दिस संदीप सिंह, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। भाई आज ऐसा सीन है कि मेरी पल्सर 220 में फिर से एक नई आवाज़ आने लगी है। सबसे पहले तो मैं आपको आवाज़ चल के सुनाता हूँ। तो ये खड़ी मेरी पल्सर 220। अब आवाज़ सुनिएगा, मैं चालू करता हूँ गाड़ी को। तो भाई आप लोगों ने आवाज़ सुनी ली होगी, टाइमिंग चेन की आवाज़ आ रही, पर टाइमिंग चेन तो अभी बदली थी थोड़े दिन पहले, तो फिर काहे की आवाज़ है? भाई टाइमिंग चेन सही है पर ये टाइमिंग चेन की आवाज़ नहीं है। मतलब आवाज़ उसी की है पर उसी की वजह से नहीं आ रही है। ये आवाज़ है इसकी, ये टाइमिंग टेंशनर की। ये देख रहे हैं आप, जो टाइमिंग चेन को टाइट रखता है, इसकी वजह से ये आवाज़ आ रही। ये हो गया ख़राब, मतलब एक के बाद एक समस्या आते ही जा रही है। तो मैं लेके आया हूँ इसका नया टाइमिंग टेंशनर, आपको दिखाता हूँ। ये बजाज का ओरिजिनल, ये आप दे सकते हैं, कोड लिखा है इस पर और 207 MRP है। तो ये आज हम इसमें फ़िट करने वाले हैं। फिर उसके बाद मैं आपको आवाज़ सुनाऊंगा इसकी कैसी क्या है। तो चलिए देखते हैं। तो भाई ये टाइमिंग टेंशनर है, तो इसे मैंने पैकेट फाड़ लिया। ये ऐसा कुछ दिखता है, पल्सर 180 में भी सेम लगता है। ये इसका जो होता है कसने का वो है, मतलब आप पेचकस से भी कर सकते हैं, पतला वाला होता है जो छोटा सा। ये भी लॉक्ड है, इसे मैं खींचूँगा तो अनलॉक हो जाएगा। ये देखिए बड़ा हो गया। तो भाई ये इसमें फंस चुका लॉक और ये लॉक पूरा खुल चुका है। इसे लॉक करने के लिए क्या रहता है, इसे थोड़ा सा ऊपर करेंगे, ये कर लिए, ये देखिए घूमने लग गया। ये घूम रहा है, ये ऊपर आते जा रहा है, ये और ये ऐसे ही करके घूमता है। तो ये इसका फंक्शन होता है। ये क्या होता है, एक जगह पर लॉक हो जाता है और फिर है ना ये टाइमिंग चेन को हिलने नहीं देता। देखिए अब ये लॉक हो गया, ये आगे पीछे नहीं हो रहा। मैं इसे खींचूँगा तो वापस अनलॉक हो गया। तो इसे हम लगाते हैं उसमें। सबसे पहले पुराना वाला खोल लेते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ उसमें दिक्कत क्या है। वो क्या है, लॉक नहीं हो रहा पुराना वाला। जैसे मैं उसे टाइट भी कर दूंगा ना तो यहाँ तक आ गया, फिर वो वापस पीछे चले जा रहा है। टाइमिंग चेन जो होती है उसे ढीला करते जा रही। तो मैं आपको पुराना वाला खोल के दिखाता हूँ। पहले हमें इसके लिए 8 नंबर का ऐसा स्पैनर चाहिए होगा, इससे हम खोल लेंगे इसे। पहले आजू बाजू वाले खोल लेते, फिर बीच वाला खोल लेंगे। बीच वाला वैसे भी नट स्लिप है। तो चलिए इसे मैं पूरा खोल लेता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। हमने निकाल लिया पुराना टेंशनर, आप देख सकते हैं। अब देखिए ये दोनों टेंशनर देखिए, ये वाला जो है, ये वाला ये नया है और ये पुराना है। आपको अलग ही फ़र्क दिख रहा होगा। अब दोनों लॉक्ड हैं। देखिए ये वाला हम खोलेंगे, देखिए ये वाला खोलेंगे, सटाक से खुल जाएगा। आपने देखा, ये देखिए खुल गया। अब ये वाला देखिए ख़राब वाला जो पुराना है, इसे भी खोलेंगे। ये देखिए खुल ही नहीं, ढीले ढीले, मतलब धीरे धीरे आ रहा है एकदम। ये देखिए, तो ये फ़र्क अलग ही दिख रहा है। ये देखिए कैसे हिल रहा है, ये अलग ही पूरी तरीके से ख़राब हो चुका है ये। तो आपने आवाज़ पहले सुनी ली थी टाइमिंग चेन की कैसी आ रही थी। इसकी हालत बहुत ज़्यादा खस्ता हो रखी है, देखिए आप, एकदम ख़त्म ही है। और नया वाला देखिए आप, नया वाला दिखाता हूँ मैं आपको। ये देखिए एकदम टाइट और सटीक एकदम, बजाज का जेन्युइन यूज़ कर रहे हैं हम। तो अब इसे फ़िट करते हैं, चलिए अपन। उसके बाद इसकी परफॉर्मेंस देखते हैं। आवाज़ सुनाता हूँ मैं गाड़ी की, आपको एकदम बदल जाएगी। तो चलिए इसे फ़िट करते हैं। तो भाई इसे फ़िट करने से पहले सबसे पहले इसमें या तो बॉन्ड लगा लें और पैकिंग लगा लें। तो हम अभी बॉन्ड लगा रहे हैं। पैकिंग इसकी कहाँ ढूंढने जाऊँगा छोटी सी की मैं, पर फिर भी ऑयल आएगा बाद में, तो हम पैकिंग इसकी यूज़ कर लेंगे। तो अभी इसमें बॉन्ड लगा दे रहे हैं। अब देखिए 666 करके बॉन्ड आती है, पिडीलाइट की भी आती है, यूज़ कर सकते हैं आप। तो ये बॉन्ड लगा के फिर हम इसे फ़िट करेंगे। वैसे ना, ऐसे जब आप फिट करें तो ऐसे लॉक्ड ही रहिए, उसके बाद आप सेटिंग करते रहें लगने के बाद, फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। तो भाई ये मैं फ़िट कर रहा हूँ, इसमें बॉन्ड लगा लिए। अब इसके जो नट बोल्ट हैं वो हम कस देंगे 8 नंबर, दोनों नट कस के। फिर मैं आपको इसकी सेटिंग करके फिर आवाज़ सुनाता हूँ आपको मैं। नट कस लेता हूँ मैं इसके। तो भाई ये पूरी तरह मैंने टाइट कर लिया अच्छे से दोनों नट बोल्ट। बहुत ज़्यादा भी टाइट नहीं करें, नहीं तो स्लिप हो सकते हैं। ये टाइट कर लिया है। अब हमें अंदर की सेटिंग मिलानी होगी इसकी, तो हम मिलाते हैं। इसकी चाबी उठा लेते हैं सबसे पहले। इसमें चाबी ऐसे फंसाएंगे, ये आवाज़ आ गई कि खुल गया है। तो भाई इसे हमें टाइट करने के लिए पहले तो हमने ये अंदर कर लिया, तो इसका लॉक जो है वो खुल गया, मतलब अंदर आवाज़ आ गई थी हमें। अब इसे हमें लेफ़्ट हैंड साइड घुमाना, मतलब एंटी क्लॉकवाइज, जब तक ये टाइट ना हो जाए। तो अब टाइट हो चुका है, इससे ज़्यादा नहीं घूम रहा है। तो अब हम इसे यहीं पे छोड़ देंगे, चाबी निकाल लेंगे।
तो भाई अब ये जो नट है 10 नंबर का, ये मैं कस दूंगा इसमें। अभी ऐसे हाथ से कस देता हूँ, क्योंकि फिर मान लीजिए ढीला टाइट कुछ हुआ अंदर से, टेंशनर मतलब सही से फिट नहीं हुआ या मतलब कुछ सेटिंग सही नहीं बैठी तो वापस करना पड़ेगा। अभी ऐसे फिट कर दिए। अब गाड़ी चालू करके देख लेते हैं। आवाज़ सुनिए आप, कोई आवाज़ नहीं आ रही किट पिट की, कुछ आवाज़ नहीं आ रही भाई। और क्लियरली सुनाता हूँ आपको। तो दोस्तों आप लोगों ने देख ही लिया, ये बदला हमने 207 रुपये का था, MRP इसकी थी। आप डिस्काउंट में लेंगे तो 180-190 का पड़ ही जाता है। और ये पुराना वाला था ख़राब, तो अब ये कोई काम का नहीं बचा है। गाड़ी अब हम धो लेंगे, जो बॉन्ड वगैरह आजू बाजू चिपकी हुई है, ऑयल वगैरह, वो थोड़ा मतलब पूरा वहाँ से बदबू वगैरह कुछ नहीं आएगी, पूरा साफ़ हो जाएगा। गाड़ी की आवाज़ बदल गई एकदम, आपने देख ही ली है, अलग ही चेंज हो गई, नई जैसी आवाज़ हो गई। ज़रा सी चीज़ थी, टाइमिंग चेंज नहीं थी, मतलब टाइमिंग चेंज ख़राब नहीं थी इसमें, सिर्फ टेंशनर ख़राब था। ये आपको पता होना चाहिए कि क्या ख़राब है क्या नहीं है। सबसे पहले आपको यही चेक करना अगर टाइमिंग चेन में से आवाज़ आ रही है तो। बाकी एक पुराना वीडियो मेरा था एक और टाइमिंग चेन को लेके, वो आपने नहीं देखा है तो मैं आई बटन में लिंक डाल देता हूँ, आप जाके देखिएगा। बाकी इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और बेहतर कंटेंट के साथ। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस।